आज पागटा बेस भल अच्छी भाविली जाऊँ मो तुलसी गछर टे जत्न नेबी कहीं ना मुझे बसी बसी भावुली कोविड है आम मान घरे घरे जो भाया ज्वरर माने प्रादुर्भाव चली से किसी आयुर्वेदिक उपचार करिया बोली मोर मन है तापर मन पड़ा आम भारतीय परंपरा रे जो औषधीय गछ को बरण कर विधि रही आपण मैंने निश्चय अल्प बहुत जानी जिते गोटे गछ को औषधीय आचरण अणा जाए औषधीय व्यवहार ता मूल पूजा करिकी अणा जाए यार अर्थ आम कौन बुझा यार अर्थ हूँ जो औषधीय गछ आमर उपकार लगे आम तार जत्न नेबा उचित मुझे भाविली ये गछ कम करुला बेले ही कथा मो मन को आसला तेणु आपण मानक जनइली मोर तुलसी गछ देखंतु आपण माने प्रचुर भाव में तुलसी को व्यवहार करंतु ताहले कफ काश ठंडा ए सब रक्षा पाइबे बोधुए से आम भारतीय आध्यात्मिक परंपरा रे तुलसी को एते मान्यता दिया जाइछि।